हेलो गाइस, इट्स मी डॉक्टर सुमैया हेयर। अगर आपके घर में 1 साल से ऊपर के बच्चे हैं, उनको शदीद खांसी है और आप कफ सिरप्स की बोतल भी खाली कर करके थक गए लेकिन आपको कोई रिजल्ट नहीं मिला, तो आज ही अपने घर में मौजूद एक छोटी सी चीज के इस्तेमाल से आप उनकी खांसी को फौरन तौर पे ठीक कर सकते हैं। मैं बात कर रही हूँ नटमेग की, जिसको हम जायफल कहते हैं। उसका आपको सिर्फ पीस कर 1 पिंच लेना है और शहद के अंदर उसको मिक्स करके बच्चे को खिलाना है। बेड टाइम पे देने पर इसके बेनिफिट्स बहुत अच्छे देखने को मिलते हैं। तो आज ही आप इसका इस्तेमाल कराइए, क्योंकि ये होम रेमेडी के साथ में डॉक्टर्स रेमेडी भी है।